जी टाइपिंग टेस्ट हमारा जारी है। इस वक्त मैं दावत दूंगा स्टूडेंट कमरुन्निसा वल्द मोहम्मद यामीन। कमरुन्निसा बेटा आप रेडी हैं तो आ जाएं, शाबाश। आपका भी तीसरा टेस्ट है, शाबाश। क्या पिछला स्कोर था आपका बेटा? 45। चलें 45 स्कोर था। एक क्वेश्चन मैंने आपसे पूछना है, आप मुझे ये बता दें कि एक्सेल में बनी हुई फ़ाइल को क्या कहा जाता है? एक्सेल में बनी हुई फाइल को शीट कहा जाता है या बुक भी कहा जाता है। शीट कहा जाता है, यस। बुक जो है वो इसका बेसिक नाम है, शीट्स इसके अंदर जो है वो मौजूद होती हैं। रेडी हैं तो फिर बेटा बैठ जाएं, शाबाश। देखें जी, फोकस करें आप जो है वो कमरुन्निसा को, शाबाश। कमरुन्निसा जा रहे हैं, ठीक है। वो भी जाएगा, फजल अब्बास भी, ठीक है। हाँ ठीक है, फिर बेटा चले जाएं। वहाँ पर ना होगा हमारा बेटा बच्चा मुजम्मिल, हाँ जी उसको बिठा दे, बल्कि बैठा रहे वहीं पे, डील कर दे बस। आपके पास पैसे हैं कोई ऐसे? जी सर 48। 48, शाबाश। चलें ये पहले से बेहतर है कमरुन्निसा बेटा। 48 मुझे बताएं कि मिस्टेक्स टोटल जो है वो क्या हुई हैं? 5 मिस्टेक्स हैं, तमाम ठीक हो गई हैं। 1 मिनट 13 सेकंड में बोर्ड कंप्लीट हुआ है, ठीक है जी। यहाँ पे अच्छा आपका तो नहीं, ये बॉटम रो तो है नहीं। 1 सेकंड जी, 48 1 मिनट 13 सेकंड और 5 आपकी मिस्टेक्स थी, ठीक है बेटा, शाबाश। बेहतरीन, पहले से बेहतर है। थैंक यू जी, थैंक यू।